चीकू चीकू चीकू। हाँ हाँ, अब खेलो खेलो खेलो। चीकू चप्पल काट रहे थे, चीकू के आगे खिलौना डाल दिया। पहले तो चीकू बहुत डरे, गए नहीं पास में, और अब चीकू धीरे धीरे पहुंच गए हैं, खेलने लगे हैं। ओहो, अंगड़ाई आ गई चीकू। चीकू चलो, अब तुम्हारे नाश्ते का टाइम हो रहा है, तुम्हारा नाश्ता बना के लाएं। हाँ चीकू, कहाँ कहाँ जा रहे हो? कहाँ? चप्पल चप्पल काटनी है ना? तुम्हें चप्पल हमारी काटनी है।